सर आपको एक टास्क करना है। ये स्पीकर अपने पॉकेट में रख के और सबके पास घूमना है। रख लेता हूँ, बाकी होगा क्या इससे? बस आप घूमिए फिर देखते हैं क्या सर। होता है। थर्टी 37 आज एक दिन में। गुड। ओ भाई मारो मुझे मारो नहीं ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार मजाक हो रहा है। देखो मिसिंग आ गई हो है? अरे फिर यार चल देख ले। नौ बज के 3 मिनट पे है। क्या ऑनलाइन में करता है? सर काम सर व्हाट इज अच्छा, और वो वहाँ से रांची से रांची से तो है दैनिक आज।